असलाम अलेकम आज मैं अब लोग को चाइनीज राइद बनाना से कहूंगी जिसके लिए हमें वेजिटेबिल चाहिए हाफ कप मठर, हाफ कप स्प्रिंग अनियन, हाफ कप कैबिच, हाफ कप केरट, हाफ कप शेम लवच and half cup spring onion green part एक पाव 250 250 gram chicken एक पाव chicken 2 tablespoon soya sauce 1 tablespoon sirka 1 chicken cube half teaspoon ginger garlic paste half teaspoon black pepper salt taste के मताबिक 2 cup rice उसे आप बॉइल कर लें और अगर वो एक दिन पुराने rice पचे वे हो तो उने भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग सबसे पहले हम एक पॉट में और शामिल करेंगे इसमें जरें जैंजर गालिक का पेस्ट डालेंगे और इसको फ्राइं कर देंगे फ्राइ प्राइप लें पे आप आप ङौ known बंड निंग करना अब में इसमें चिकन डाल देंगे और चिकन को भी फ्राय करेंगे चिकन को बस इतना फ्राय करना है कि अपना कलर चेंज कर ले और वाइट हो जाए ज्यादा फ्राय नहीं करेंगे वरना ये कड़क हो जाएगी कुदक прогनोнов करे ले अज़ सब्सक allora याएगी चोपनना थोड़ा अचो हां कुदक अपना याएगी अब हम इसमें अपने सारे वेजिटेबल डाल देंगे और इनको भी फ्राइब कर देंगे इस्टिन फ्राइब फ्लेम हमारी हाय है इसको इस्टिर फ्राइब करना है हमने इसमें सारी वेजिटेबल डाली है लेकिन हरी प्यास का हरा वाला हिस्टा नहीं शामिल किया अब ही उसको एंड में डालेंगे करका गण है प्राइब ऌुर प्राइब बडा का कर दो चॉचानंट रड़ाई कि अपानंट पया बाद़ कि एक हें घुचान जा खाद़ कम करनां बार पया प्या वार बॉचर हम कि एक चाने अब हम इसमें 2 टेबिल स्पून सोय सॉस शामिल करेंगे 1 टेबिल स्पून सिर्का और एक चिकन क्यूब वेजिटेबल ने जो पानी छोड़ाए उस पानी में हम इस क्यूब को डिजॉल्फ कर लेंगे हमारे क्यूब डिजॉल्फ हो चका है हम इसे मिक्स कर लेंगे आवचे जरीक इसे इसमें फ्लेक पेपर आट करेंगे वन टी स्पूम लास्ट में हम इसमें हरी प्यास का हरवाला हिस्सा शामिल कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे से इसके साथ ही इसमें राइज शामिल कर लेंगे यहां पे मैंने अलग से रायज बॉयल कीये थे तएम इसमें राइज शामिल वो राइस में शामिल कर लोगे थोड़े-थोड़े करके हमारे चाइनीज राइस रड़ी हो चुके हैं अब आप इसको चिकन मंचूरियन चिकन जल फ्रेजी चिकन चिली जिसके साथ चाहें सर्फ कर सकते हैं बहुत एजी हैं 5-7 मिनट में तयार हो जाते हैं अगर आपको मेर मेरी रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कॉमेंट कीजिए थैंक यू सो मुच